નમસ્કાર વિદ્યાર્થી મિત્રો વેબ ડિજિટલ এড્યુકેશનમાં આપનું હાર્દિક સ્વાગત છે આજે આપણે ધોરણ 11 વિષય હિન્દી ચેપ્ટર 10 ના સ્વાધ્યાયના સોલ્યુશનની સંપૂર્ણ ચર્ચા કરીશું તો જો તમે ચેનલમાં નવા હોય તો ચેનલ સબ્સ્ક્રાઇબ કરી દો જેથી તમામ વિષયની માહિતી તમને મળતી રહે તો ચાલો શરૂ કરીએ ચેપ્ટર 10 અજંતા प्रश्न एक निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दिए गए विकल्पों में से उचित विकल्प चुनकर पूरा वाक्य फिर से लिखिए प्रश्न एक हमारे देश में पहाड़ काटकर मंदिर बनाने की परिपाटी कितनी पुरानी है जिसका उत्तर आएगा हमारे देश में पहाड़ काटकर मंदिर बनाने की परिपाटी सवा दो हजार वर्ष पुरानी है प्रश्न बे अजंता की गुफाएं किस पर्वतमाला में स्थित है इसका उत्तर रहेगा अजंता की गुफाएं सहियादी पर्वतमाला में स्थित है प्रश्न त्रन अजंता की गुफा में समीप कौन सी नदी है जिसका उत्तर रहेगा बादुर नदी प्रश्न चार अजंता की गुफा में किसके जीवन की घटनाओं के चित्र है जिसका उत्तर रहेगा अजंता की गुफा में बुद्ध के जीवन की घटनाओं के चित्र है પ્રશ્ન પાંચ અજંતા કે ગુફાઓ કે ચિત્રેશન જેને ગૂગલ પ્લે સ્ટોર પરથી ઇન્સ્ટોલ કરો ઇન્સ્ટોલ કર્યા બાદ ઓપન બટન પર ક્લિક કરો ત્યારબાદ અહીં તમારો મોબાઈલ નંબર એન્ટર કરો ત્યારબાદ સેન્ડ ઓટીપી પર ક્લિક કરવાથી ચાર અંક નો ઓટીપી આવશે તેને એન્ટર કરો એટલે લોગ થઈ જશો ત્યારબાદ આ પ્રકારનું પેજ ઓપન થશે જેમાં ગુજરાત સરકાર દ્વારા પ્રકાશિત એકમ કસોટી પેપર્સ એ ઉપરાંત અહીંથી તમને તમામ ઇમ્પોર્ટન્ટ માહિતી અને બોર્ડ દ્વારા પ્રકાશિત પેપરના સોલ્યુશન આ ઉપરાંત યુટ્યુબ વિડીયોઝ પર જતા જે તે ધોરણના પ્રકરણ વાઇઝ સોલ્યુશન જેમાં પાઠની સમજૂતી સ્વાધ્યાય સોલ્યુશન સ્વાધ્યાય પોથી સોલ્યુશન તમામ વિડીયો મળી રહેશે તો આ માહિતી તમારા મિત્રો અને સગા સંબંધીઓ સાથે શેર કરો तो चलो आगे बढ़िए प्रश्न बे निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर एक एक वाक्य में लिखिए प्रश्न एक आदमी ने जिंदगी को अमर बनाने के लिए क्या किया इसका उत्तर आएगा आदमी ने जिंदगी को अमर बनाने के लिए पहाड़ काटे चट्टानों पर अपने संदेश खोदे ऊंचे पत्थरों के खंभे खड़े किए और तांबे पीतल के पत्त पत्थरों पर लेख अंकित किए प्रश्न बे अजंता के चित्रों की नकल कहा नकल चीन के तुम्हार और श्रीलंका के सिमरिया की पहाड़ी दीवारों पर मिलती है प्रश्न त्रन यशोधरा ने बुद्ध को भिक्षा में क्या दिया जिसका उत्तर आएगा यशोधरा ने बुद्ध को भिक्षा में पुत्र राहुल को दिया प्रश्न चार जातक कथा किसे कहते हैं? जिसका उत्तर आएगा बुद्ध के पिछले जन्मों की कथाओं को जातक कथाएं कहते हैं। प्रश्न पांच अजंता की गुफाओं का निर्माण कब शुरू हुआ था इसका उत्तर आएगा अजंता की गुफाओं का निर्माण ईसा से करीब 200 साल पहले शुरू हुआ था प्रश्न त्रन निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दो तीन वाक्यों में लिखिए प्रश्न एक अजंता की गुफाओं का निर्माण किस प्रकार हुआ इसका उत्तर आएगा अजंता की गुफाएं पहाड़ काटकर बनाई गई है पहले पहाड़ को काटकर खोखला कर दिया गया फिर उसमें सुंदर भवन बनाए गए खंभों पर मूर्तियां बनाई गई दीवारें और छते रगड़ कर की गई फिर उन पर चित्र बनाए गए प्रश्न बे अजंता के चित्रों में कौन सी कहानियां है अजंता के चित्रों में बुद्ध के जन्म से लेकर निर्माण की तक की कहानियां है इसके अतिरिक्त उनमें बुद्ध के पिछले जन्मों की कहानियां का भी चित्रण किया हुआ है इन कहानियों को जातक कहानियां कहा जाता है पिछले जन्मों की कहानियों में बंदरों हाथियों और हिरणों की कहानियां है इन योनियों में बुद्ध ने जन्म लिया था और उन्होंने दया और त्याग का आदर्श स्थापित किया था प्रश्न महानिस्क्रमण चित्र में कौन सा अंकित है बुद्ध के गृह त्याग का दृश्य अंकित है बुद्ध की पत्नी यशोधरा और बेटा राहुल नींद में खोए हैं। गौतम अपने ग्रह त्याग के दृढ़ निश्चय पर अडिक धड़कते हृदय को संभालते हैं नेक्स्ट प्रश्न प्रश्न चार अजंता की जातक चित्र कथा की क्या विशेषता है उत्तर आएगा अजंता की जातक कथा में बुद्ध चित्रित पिछले जन्मों में बुद्ध ने गज कपी मृग आदि के रूप में विविध योनियों में जन्म लिया था और संसार के कल्याण के लिए उनमें बुद्ध के दया और त्याग का वर्णन है उन परिस्थितियों में पशुओं ने मानव योचित व्यवहार किया था प्रश्न चार निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर पांच शब्दों में पांच छह वाक्यों में लिखिए प्रश्न एक अजंता की गुफाओं के शिल्पों का वर्णन कीजिए जिसका उत्तर कुछ इस प्रकार है आप वीडियो को पोस्ट करके पढ़ सकते हो प्रश्न बे अजंता के चित्रों की विशेषताओं पर प्रकाश डालिए जिसका उत्तर इस प्रकार आप वीडियो को पोस्ट करके पढ़ सकते हो थैंक यू